ये कुछ ईटिंग रूल्स है जो आप लोगों को फॉलो करने चाहिए। ये ले बेटा, ये भी ठूस ले, खा। हमेशा अपनी भूख का 70 से 80% खाए ताकि वो हमारे पेट में अच्छे से मिक्स हो जाए और बॉडी उसे इजीली डाइजेस्ट कर दे। लंच आपके दिन की सबसे हैवी मील होनी चाहिए क्योंकि हमारे डाइजेस्टिव फायर पीक पर होते हैं दोपहर में। लेट नाइट डिनर आपको अवॉइड करना चाहिए क्योंकि रात को हमारा डाइजेशन स्लो हो जाता है क्योंकि बॉडी रेस्ट के लिए प्रिपेयर हो जाती है। फूड को बार बार रीहीट करके ना खाए क्योंकि उससे उसके न्यूट्रिएंट्स खत्म हो जाते हैं। अगर आपको इंडाइजेशन हो रही है तो आप फास्ट भी रख सकते हो और अपना भोजन फ्रेश और गर्म खाए क्योंकि वो इजी टू डाइजेस्ट और पौष्टिक होता है। और ऐसी और हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो बटन